सांवरे को दिल। आप देख सकते हैं अपनी गाड़ी जो जा रहा है मैनापुरी पहुंच चुका है मुकुंदपुर फ्लाईओवर के नीचे। आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर किया कीजिए, सब्सक्राइब चैनल को कर लीजिए, एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए। दोस्तों आप देख सकते हैं अपनी गाड़ी जो पहुंच चुका है मुकुंदपुर फ्लाईओवर के नीचे। यहाँ से राइट मार के आजादपुर होते हुए मायापुरी के जाएगा। देख सकते हैं दोस्तों अपनी गाड़ी पहुंच चुका है। यह कुछ चक्कर ऐसा कुछ यहाँ का आगे से यूटर्न मार के जाएगा आजादपुर के लिए। आजादपुर होते हुए तो चला जाएगा मायापुरी। दोस्तों देख सकते हैं अपनी गाड़ी, देख सकते हैं दोस्तों अपनी गाड़ी पहुंच चुका मुकुंदपुर। पता नहीं गोल गोल सा क्या बना हुआ, आप लोगों के पता है तो दोस्तों कमेंट कीजिए ये क्या चीज़ है। आप देख सकते हैं अपनी गाड़ी जो मुकुंदपुर पहुंच चुका है। ये क्या चीज़ है आप लोगों को पता है तो कमेंट कीजिए। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों आप ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। दोस्तों देख सकते हैं दोस्तों सावन की पहली बारिश चालू हो गया है। वजीरपुर डिपो से चालू हो चुका है। आप कमेंट करें आपके इलाके में बारिश हुआ है कि नहीं। दिल्ली में देख सकते हैं कितना सावन के पहला बारिश चालू हो चुका है। दोस्तों काफ़ी मोटा मोटा बूंदी पड़ रहा है। वजीरपुर डिपो से स्टार्ट हो चुका है। आपको इलाका में दोस्तों जिधर आप रहते हैं उधर बारिश हो रहा है कि नहीं कमेंट कीजिए। एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए दोस्तों और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अच्छा वीडियो देखने के लिए। दोस्तों आप देख सकते हैं, देखिए दोस्तों अच्छा वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों इतना तगड़ा हो रहा है जो कुछ कह नहीं सकते। दिल्ली के किस किस इलाके से दोस्तों देख रहे हैं आप इस वीडियो के कमेंट कीजिए। आपके तरफ बारिश हो रहा है कि नहीं। एक प्यारा सा लाइक कर दीजिए और चैनल को आप देख सकते हैं दोस्तों जीटी के डिपो के पानी भर जाने की वजह से ये पहुंच चुका है लिवासपुर से पहले स्वरूप नगर तक जाम में। इतना तगड़ा जाम है, सरकार इसमें कुछ करता ही नहीं। दोस्तों आप देख सकते हैं काफ़ी तगड़ा जाम लग रहा था। देखिए दोस्तों अपनी गाड़ी अब चल रहा है ट्रांसपोर्ट नगर है। एक टायर के एमपी पे ब्लास्ट हो गया था, अब उसको लेने चल रहा हूँ। दे रहा है कि नहीं दे रहा है, ब्लास्ट टायर है। देखिए दोस्तों ना तो नुकसान ही नुकसान है।